गाइज, मेरा नाम धवल चौधरी है। आज का हमारा टॉपिक है एरोप्लेन। हमें को इस तरह से एरोप्लेन बना देना है। एरोप्लेन बनाने के लिए हमें एक पेपर चाहिए। ऐसा पेपर को इस तरह से मोड़ देंगे। ऐसे करके ऐसे। अब आप देखते रहिए मैं कैसे करता हूँ। अब हमें ऐसे करके यहाँ से काटना है। कट करने के बाद हमें ऐसे करके ऐसे कर देना है और ऐसा था और ऐसे कर। इसके बाद हमें फिर से ऐसे करने के बाद ऐसे ऊपर ला देंगे। अब हमें बीच में से मोड़ देना है। मोड़ दिया, ऐसा था और ऐसा करके ऐसा मोड़ दिया। मोड़ने के बाद कुछ इस तरह से ऐसा था और ऐसा करके और इसी तरह फिर से कर देना। ये ऐसा था और ऐसे कर दिया। करने के बाद हमें उसे ऐसे करके ऐसे कर दिया। इसके बाद हमें एक कागज को लेके ऐसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद मैं फिर से ऐसे करके ऐसे मोड़ लेना है। अब कुछ इस तरह हो जाएगा। इसके बाद हमें पीछे का भाग कट कर देना है और ऐसे कट कर देना है और उस भाग को ऐसे ऊपर लाना है। लाने के बाद हमें ये बीच में का भाग ऐसे कर देना है। ऐसे ऐसे करके ऐसे। ये करने के बाद हमें एरोप्लेन में इससे लगा देना है। लगाने के बाद हमारा एरोप्लेन तैयार हो गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो
लाइक एंड सब्सक्राइब करें।